Now I would like to request Mr. Chand Seth from SOS Nightlife, our branding partners, to come on stage and present a bouquet to Sonu Nigam ji. A PhD in music, an internationally renowned speaker on Sufism, a writer, lyricist and a poet. Now I would like to request Rajiv Rana ji to please come here. Please put your hands together for Rajiv Rana ji. Mr. Kuldeep ji is here, who is the guru of Rajiv Rana ji. I would request Varsha ji and Anindi ji to present a bouquet to Shri Kuldeep Singh ji, who is Rajiv Rana ji's guru. Thank you so much, sir. Now I would like to request Rajiv sir to say a few words. Can we have a mic, please? सर सेंटर में आइए ना, एक ना ये ना, थोड़ा राइट में, थोड़ा आगे आ जाइए, सोनू सर आप भी, सोनू सर राइट में थोड़ा, आप थोड़ा लेफ्ट में आओ. Respected members of the media and the press. थोड़ा आगे. मैम थोड़ा लेफ्ट में. राइट में लेफ्ट कैसे? Thank you. Respected members of the press and colleagues. जो जी मेरे गुरु हैं उनका नाम लेते हुए बात शुरू करूंगा. जो एक सच्चा लफ्ज होता है, जो एक सच्ची सोच होती है, वो एक फकीर की तरह होती है. लेकिन आज ऐसा दौर आ गया है कि हम एक फकीर और एक भिखारी में फर्क कर बैठे. जो दुनिया को ठुकराता है वो फकीर होता है, लेकिन जिसे दुनिया ठुकरा देती है वो भिखारी होता है. एक सच्ची सोच एक फकीर की तरह है. अरबी जबान में अगर कोई आदमी अपने किरदार में बहुत ऊंचा है तो उसे कहा जाता है आला, और अगर कोई औरत अपने किरदार में बहुत ऊंची है तो उसे कहा जाता है आलिया. इसी तरह अगर कोई इंसान अपनी सोच में, अपने किरदार में गिरा हुआ है तो अरबी जबान में उसे कहा जाता है अदना, और अगर कोई औरत अपने किरदार में गिरी हुई है तो उसे कहा जाता है दुनिया. तो जो सोच किरदार से गिरी हुई कलम, किरदार से गिरे हुए लफ्जों को ठोकर मार दे, ऐसे फकीर को सच्ची सोच कहते हैं. इस सोच को जो लोग सपोर्ट कर रहे हैं, आई वुड लाइक टू थैंक टाइम्स म्यूजिक, गौरी जी, वर्षा जी, अनिद्या जी एंड काउंटलेस अदर्स, उन जिनका नाम भी मुझे नहीं पता. मेरे गुरु कुलदीप जी, जिन्होंने मेरा हाथ पकड़कर मुझे ना सिर्फ ऐसे रस्तों पर चलना सिखाया जहां पर सोच की सच्चाई अभी मौजूद है, बल्कि मेरा हाथ पकड़कर मुझे ऐसे रस्तों पर जाने से रोका जहां पर सोच की सफेदी मिट्टी में मिल गई है. सोनू जी के लिए मैं कुछ नहीं कहूंगा, और उसकी दो वजूहात हैं, और दूसरी वजह यह है कि ना मेरी कलम और ना मेरे लफ्ज इस लायक है कि मैं सोनू जी की तारीफ कर सकूं. और पहली वजह यह है कि मैं वाकई में ही आज तक इस बात का फैसला नहीं कर पाया कि सोनू जी इंसान ज्यादा ऊंचे हैं या कलाकार. थैंक यू सो मच सोनू जी फॉर कमिंग. आज इनकी तबीयत बिल्कुल ठीक नहीं है. सिर्फ मुझे सपोर्ट करने के लिए, मुझे ब्लेस करने के लिए सोनू जी आए हैं. आई वुड लाइक टू थैंक कुलदीप जी, मेरे गुरु, जिनके बिना मुझे इस इंडस्ट्री में ना कुछ करना आता था और ना आगे कभी करना आएगा. जसविंदर सिंह जी आए हुए हैं, Ash King ji is there, Tochi Raina is there, Abhijit Sawant ji is there. There are so many others who have to come, but Nakash Aziz has come. Hello, Nakash. So thank you, media. I just like to add one more thing. You are a very powerful medium, but now it is time that you should support independent music. And I mean music which is independent of the film industry, because believe me, what we do it with much more labor, much more integrity, much more honesty than the film world does. Thank you so much, media, for coming. Have a wonderful evening. Good night and God bless you all. Sir, samne, sir. Sir, samne.
Finally, I would like to request our chief guest, Sonu Nigam ji, the living legend, to say a few words. Thank you very much. Good evening, everyone. My heartiest namaskars to Kuldeep Singh ji, one of the most respected composers of our country. And Rajiv ji, aapse meri mulaqat kafi kam hai, par jitna bhi jana hu, I've come to know that you are a man with a very, very precious heart and soul, and may you succeed in the future. I actually, for the first time, I'm suffering through such bad bout of dehydration. I guess a lot of traveling and a mixture of some medications has made my tongue so dry, and I don't even properly talk. And I've been just going to the loo back and forth because of whatever I'm drinking is coming out of my system. So that's why and of course I had promised Rajiv ji, because he's a very good man, and I wanted him to know that I am a man of my words. So even though I was literally not in my senses, I was in such a bad shape, but I did not want the evening to not have me. And my wishes for your books and your writings and everything. Harpreet has given beautiful music for this. I did see him signing the Apple TV son. And media, कृपया कोशिश कीजिएगा अगर आपसे हो सके तो independent music जो गाने बनते हैं जो उसको आप पूरा promote करें अपनी तरफ से आप अच्छा काम करते हैं obviously we hope that radio उसको बजाएं और TV उसको दिखाएं that's what I pray thank you Times Music thank you the team of Times Music for giving us this platform that's it. Thank you so much, Sonu ji. Get well soon, and all our best wishes are always with you. Thank you so much. Sonu ji, kuch gungunna deo. Gungunna deo, theek ho jayega. Bas aaj ke din unko maaf kijiye. Jaade ki zid na karo ki main udaas hoon. Aage ke words bhi yaad nahi hain. Really sweet of you, Sonu ji. Unki tabiyat kharab hone ke bawajood, sirf aapke liye unhone at least two lines bhi gaye. Sonu ji, thank you so much, Rajiv ji. Yeah. We'll continue the program. Now we would like to felicitate a few personalities from the music industry for their work. Hello. Would you like to sing two lines for all of us? गाना तो बहुत दूर की चीजें हैं क्योंकि मैं राजीव भाई के लिए कुछ कहना चाहूंगा क्योंकि मुझे पोएट्री से बहुत ज्यादा प्यार है क्योंकि मैं भी जमीन से बहुत जुड़ा हुआ हूँ और बहुत ज्यादा स्टडी किया हूँ 30-35 साल मुझे भी हो गया मेडिटेशन करते हुए तो दो लाइन जो मैंने लिखी है वो राजीव भाई के लिए कहना चाहूंगा कि पाना जो था वो पा ना सका पाना जो था वो पा ना सका वो किताबों से निकल लिए हासिल हुई जो रूह से उन्हें पीर पैगंबर हासिल हुई जो रूह से उन्हें वो किताबों से निकल लिए बहुत प्यार करता हूँ कि मेरा भी दिनचर्या जो है सुबह 6 बजे से मेडिटेशन में रहता 7-8 घंटे का और गाना तो हम डेली गाते हैं आज सिर्फ राजीव भाई के लिए इतना ही कहना था इसको यही खत्म करते हैं थैंक यू तालियां बजती रहनी चाहिए प्लीज जसविंदर जी हम आपसे कुछ सुनना चाहेंगे प्लीज मैं तो शुभकामनाएं दे सकता हूं और इतना ही कहूंगा कि राजीव जी को मैं कुछ अरसे से जानता हूं बहुत उम्दा शायर हैं और जितने अच्छे शायर हैं उतने अच्छे इंसान हैं वेरी हम्बल पर्सन और इन्होंने शुरू में एक गज़ल की एल्बम की थी और तब से मैं मुंतज़र हूँ इंतज़ार कर रहा हूँ कि कब मुझे मौका मिलेगा इनके साथ एल्बम करने का तो राजीव जी बहुत बहुत शुभकामनाएं बहुत बहुत मुबारकबाद थैंक यू सो मच थैंक यू सो मच नाउ आई वुड लाइक टू इनवाइट आश किंग आश किंग प्लीज तालियां बजा दीजिए प्लीज फॉर आश किंग एंड आश वी वांट टू हियर अ फ्यू वर्ड्स फ्रॉम यू
थोड़ा इंग्लिश में बोलू या मेरा हिंदी बहुत खराब है, अभी मजा आएगा तो हिंदी में ट्राई करूंगा। राजीव भाई के लिए एक गाना गाया भाई, ये एल्बम में नहीं, अभी तक रिकॉर्ड ने फाइनल नहीं हुआ, बट होपफुली नेक्स्ट एल्बम में वो गाना आएगा। एंड निकू जी का कॉम्पोजिशन है भी, आई मीन हरप्रीत जी का कॉम्पोजिशन है, लिरिक्स अभी इम्प्रोवाइज हो गया, मैं अभी नहीं गाऊंगा। एंड थैंक यू सो मच फॉर लेटिंग मी बी हियर, कंग्रेचुलेशंस ऑन योर एल्बम एंड ऑल द बेस्ट। You're very pretty. Thank you so much. And we love your English. Abhijit Sawant. Please put your hands together for Abhijit Sawant. Marathi bolaycha sangeet hai. Ha, bola bola. Theek hai. Abhijit, second and request hai Marathi bolaycha. Marathi madhe kya bolna? Actually, sab log सगळे मराठी नाही आहेत, त्याचा प्रॉब्लेम आहे, तर मी मराठीमध्येच बोललो असं, पण हा ऍक्च्युली आता बोलतोच आहे, एवढं इन्फॉर्मल चालेल ना। ऍक्च्युली राजीव पाजी के साथ मैंने एक एल्बम की थी जिसका नाम था फरीदा, उससे पहले से मैं उनको जानता हूँ और हम लोग बहुत सारी छोटी छोटी डिनर पार्टीज कर चुके हैं बट एक बहुत ही खूबसूरत एल्बम किया था मैंने, और हरप्रीत सिंह यहाँ पर है साथ में तो, और नकाश अजीज भी है जिन्होंने मिलकर हमने ये एल्बम किया था। और राजीव बाजी बहुत ही कमाल का लिखते हैं, और आज के वक्त में ऐसा इतना रिफ्रेशिंग लिखना और एक अलग ही डीप थॉट होना, ये बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, और उसके साथ ही वो नया भी साउंड करना चाहिए। सो दैट्स वेरी ब्यूटिफुल थिंग फ्रॉम राजीव बाजी एंड आई एम विशिंग हिम गुड लक। थैंक यू। आई थिंक उनका ही एक सूफी सॉन्ग था, वही मैं गाता हूँ यहाँ पर बहुत सालों के बाद गा रहा हूँ, शायद मिस्टेक हो सकती है कठड़ी बन पीड़ वेड़िया, कौन फरीद फकीर वेड़िया, इश्क फरीदे मैं बस वड़िया, ना घर बार ना दे फरीदा। Thank you guys. So, would you like to sing something for us? Or would you like to say a few words for Rajiv ji? जब भी कहीं पर भी बात करने की बात आती है तो मैं बहुत ही शाय किस्म की इंसान हूँ, सभी जानते हैं, बट राजीव जी के लिए जितना एक सुर मेरा है कि यकीन किया है दिल तेरे